Hi guys, welcome back to another video. Hope you all are doing well. So today video is based on a big grocery parcel which I have received now. So I just wanted to show this all unboxing with you. So let's start unboxing. First हम इस पैक से स्टार्ट करते हैं. So let me check what's inside. सो गाइस इसके अंदर आइस क्यूब्स है सी, और ये हैवी भी है बिकॉज इसमें आइसक्रीम है. और गाइस मम्मा ने मना किया था हमें ये ऑर्डर करने से, बट फिर भी हमने ये ऑर्डर कर दी आइसक्रीम बिकॉज सर्दियों में ये क्रेविंग तो होती है सबको आइसक्रीम खाने की. सो अब हम फ्लेवर चेक करते हैं विच फ्लेवर इज़ इट. और कुछ नहीं गाइस इसके अंदर. So guys, this ice cream cake flavor is chocolate and vanilla. So guys, इसमें से ये आइसक्रीम निकली है चॉकलेट एंड वैनिला फ्लेवर की. ओके, तो अभी इसको रखवा देते हैं क्योंकि इसकी फिंगर प्रिंट है. ओके, ये आप भी और आप दूसरी चीज़ हम लोग ओपन करते हैं. Let's unbox this big boxes. Now see what's inside. अब हम देखते हैं इसके अंदर क्या क्या है. गाइस सबसे पहले ये हमने सोप्स अनबॉक्स किए हैं, और गाइस ये सोप्स बहुत स्किन के लिए अच्छे हैं. सो गाइस नेक्स्ट इज इनसाइड इज द लॉन्ड्री आइटम्स. ओके, सो सी एंड गाइस दिस इज अ मैक्स. और गाइस ये 2x है, मतलब इसमें 2 पैक्स होते हैं. और फिर और मोर सोप्स. ओके, आई डोंट नो गाइस हमने कितने सोप्स ऑर्डर कर लिए थे, लेकिन जैसे जैसे मैं ये निकालती जा रही थी ना, वैसे वैसे वो सोप्स ही आते जा रहे थे मेरे हैंड्स में. ओके, और गाइस ये लॉन्ड्री आइटम्स अब ये चीज़ें बहुत मंगवाई थी. ओके, माशाल्लाह माशाल्लाह से, बिकॉज गाइस इन चीज़ों की जो है वो यूजेस ज़्यादा होते हैं हाउसेस में. ओके गाइस लेट्स सी व्हाट्स द नेक्स्ट. ओ दिस इज आल्सो सोप. आई डोंट नो गाइस हाउ मच आई ऑर्डर्स. सो फाइनली इट्स फिनिश एंड मूव टू नेक्स्ट थिंग. ओके, so next is Max Gel. Okay guys, this is a Max Gel. This is our laundry item. And then see what's the next. So next is Vim, and next this is yes, this is next, but this is a different. It's a fur. Okay guys, so ये fur है. और guys अगर आप तो ये यूज़ करते हो तो मुझे कमेंट से बताओ. ओके गर्ल्स. ओके, and see what's the next parcel I unbox guys. Okay guys, this is phenyl. Okay, और ये फिनाइल है जो कि हमने 2 बॉटल्स ऑर्डर की थी, और ये 2 बॉटल्स ही है. ओके, और अब नेक्स्ट देखते हैं कि नेक्स्ट हम क्या ऑर्डर मतलब ओपन करते हैं ऑर्डर. एंड दिस इज़ अ टिश्यू पेपर. और गाइस ये हमारे घर में टिश्यूज़ बहुत यूज़ होते हैं. एंड दिस इज़ कोलगेट पेस्ट. और गाइस मैं टिश्यू का बोल रही थी कि हमारे घर में जो टिश्यूज़ है वो बहुत यूज़ होते हैं. ठीक है, तो हम लोग वो बहुत ऑर्डर करते हैं. सो गाइस नेक्स्ट आइटम इज़ स्पेशल बिरयानी शान मसाला. ओके गाइस हम लोग यही यूज़ करते हैं. एंड देन गाइस दिस इज़ टपाल दानेदार पत्ती, चाय पत्ती. ओके, टी पत्ती. और नेक्स्ट इज़ खीर मिक्स मसाला. ओके गाइस, सो ये खीर मिक्स भी ऑर्डर की थी. दिस इज़ जेली बिकॉज गाइस हमें स्वीट्स का बहुत शौक है. एंड दिस इज़ रेड सॉल्ट. ओके, पिंक सॉल्ट. एंड गाइस लेट्स सी वन बाय वन व्हाट्स आई ऑर्डर. ओके गाइस, सो द नेक्स्ट थिंग इज़ दैट. और गाइस ये मैं भी आप लोग को थोड़ी देर में दिखाती हूँ कि इसके अंदर क्या है, व्हाट्स इनसाइड. और गाइस दैट्स अ परफ्यूम्स विच इज़ आवर ऑर्डर. ठीक है, और गाइस ये बहुत ही स्मेल इसकी बहुत ही अच्छी थी. ठीक है, और गाइस नेक्स्ट इज़ शैम्पू. ओके,
एंड गाइस ये हमने, और गाइस दिस इज़ रेज़र, हम तो इसको रेज़र बोलते हैं, आप लोग क्या बोलते हो मुझे कमेंट्स बताना। एंड गाइस देन दिस इज़ अ फेस वॉश जो बहुत इम्पॉर्टेंट होता है। एंड देन वंस मोर टाइम शैम्पू, ठीक है। और गाइस ये भी शैम्पू है क्योंकि गाइस हमारे घर में शैम्पू का बहुत यूज़ होता है, इसलिए शैम्पू हमारे घर में ज़्यादा ही आते हैं। और गाइस नेक्स्ट मैंने बोला था ना, मैं अभी ऑर्डर ये जो है ये खोल के बताती हूँ आप लोगों को ओपन करके। सो गाइस इसके अंदर ये लिप लाइनर्स थे जो हमने 4 ऑर्डर किए थे, और इसके शेड्स मैं अभी आप लोगों को दिखा देती हूँ। तो ये 4 शेड्स थे इसके। और गाइस जब मैं ये यूज़ करूँगी तो इन शेड्स के मैं नाम आप लोगों को ज़रूर शेयर करूँगी, या फिर मैं 1-2 दिन में मतलब ये वीडियो सेपरेट वीडियो बना के इसकी अपलोड कर दूँगी ये शेड्स की, कि हमने कौन कौन से शेड्स ये नेम वाइज ओके ऑर्डर किए थे, ये मैं आप लोगों को बता दूँगी। सो लेट्स सी नेक्स्ट। और गाइस ये बहुत ही अच्छे थे, हमने बाद में अप्लाई करके भी देखे थे, दैट्स व्हाई आई टेल यू थिंग ओके गाइस। और गाइस अब देखते हैं हम नेक्स्ट। सो मूव टू नेक्स्ट पार्सल। सो गाइस नेक्स्ट इज़ एप्पल जेली, ओके नो एप्पल नहीं, मिक्स फ्रूट जेली है ओके गाइस। और गाइस ये हमने झाड़ू भी मंगवाई थी। और गाइस मैंने आप लोगों को पहले ही बोला कि हमारे घर में टिश्यू बहुत यूज़ होते, तो ये टिश्यू थे। और गाइस ये कुछ और मसाले थे, ये कौरमा मसाला था मे बी, और निहारी मसाला था ओके। और गाइस खीर मिक्स का एक और पैकेट था। और गाइस ये पुडिंग्स थी, क्योंकि मैंने बोला आप लोगों के हम स्वीट्स बहुत खाते हैं। और गाइस ये मैक्स का पाउडर, पता नहीं इसको क्या बोलते हैं, मैं जब यूज़ करूँगी तो मैं आप लोगों को बता दूँगी ओके गाइस। और ये गाइस एक और कोलगेट का पैक था। और गाइस ये कुछ और फा थी। सो और गाइस ये मैक्स का वो था जूना, हम लोग तो इसको जूना बोलते हैं, आप लोग इसको क्या बोलते हैं वो बताना। और ये हमने कुछ और फा भी ऑर्डर की थी जो ये थी। और गाइस बिकॉज ये सर्दीज़ है, विंटर्स स्टार्ट है, तो विंटर्स में गाइस पॉन्ड्स वालों का लोशन, हम लोग ये पॉन्ड्स वालों का लोशन यूज़ कर रहे हैं। वैसे हम लोग घर लोशन यूज़ कर लेते, लेकिन अभी हमने पॉन्ड्स का लोशन यूज़ किया था, मतलब ऑर्डर किया था। और गाइस ये बॉडी वॉश था। और गाइस दिस इज़ सेकंड लोशन, ठीक है। हमने 2 लोशंस ऑर्डर किए थे, इसके इस्तेमाल ज़्यादा होते हैं। और ये कुछ और फा थी। और गाइस ये सोप भी एक और निकल गया था। और गाइस ये परफ्यूम्स थी। और ओके और गाइस नाउ दिस पार्सल अनबॉक्सिंग टाइम। और गाइस इसमें सबसे टेस्टी एंड यमी थिंग्स है, मतलब आइटम्स है, आप सब देखो। तो गाइस सबसे पहले इसमें चोको चिप्स निकले हैं, यमी यमी, क्योंकि गाइस हम लोग ये जब घर में मतलब हम लोग ये खाते रहते हैं। और गाइस मैगी का तो आप लोगों को पता ही है, चटपटा मैगी, क्योंकि मैं कितनी खाती हूँ, तो ये हमने भी ऑर्डर की थी। और गाइस लेट्स सी मोर थिंग्स ओके गाइस। सो नेक्स्ट है, और गाइस ये विस्पी थी जो हमने अभी ही खा ली थी, पार्सल अनबॉक्स करने के बाद ही हमने ये खा ली थी, क्योंकि हम पार्सल अनबॉक्स करते करते इतना थक गए थे कि हमें भूख लग गई थी। सो उसके बाद हमने ये खा ली थी। और गाइस नेक्स्ट इज़ स्पैगेटीज़, हमने कुछ ऑर्डर की थी। और गाइस ये कुछ इस बॉक्स में है और कुछ दूसरे बॉक्स में थी, और वो रह गई थी निकाला, लेकिन मैंने बाद में दिखाई है ओके। और गाइस इसके अंदर इतनी सारी चीज़ें थी। और गाइस दिस इज़ पास्ता, क्योंकि हमारे घर में पास्ता भी बनता रहता है ओके। सो पास्ता मेरे भाई को बहुत पसंद है गाइस। एंड द नेक्स्ट थिंग इज़ लेट्स सी व्हाट ओके गाइस, दिस इज़ कनौर के स्मॉल क्यूब्स थे, ठीक है। एंड देन गाइस केचप, टमाटो सॉस, क्योंकि गाइस हमारे घर में टमाटो सॉस का बहुत इस्तेमाल होता है। और गाइस इसमें स्पेशली जो कुछ चीज़ें थी ना, वो मेरे भाई को बहुत पसंद है। हम तो सारी चीज़ें ही खाते, लेकिन मेरा भाई जो है ना वो छोटा है तो वो भी खाता है। माशाल्लाह माशाल्लाह से गाइस, माशाल्लाह माशाल्लाह आप लोग ज़रूर लिख देना या कमेंट्स में, ठीक है। माशाल्लाह माशाल्लाह ज़रूर लिख देना। और गाइस देन पार्टी पैक था ये बिस्किट ओके।
ये हमने स्नैक्स ज़रूर मंगवाए थे, क्योंकि गाइस आप लोगों ने देखा है कि मैं रात में जो लेट नाइट स्नैक्स खाती हूँ तो उसमें मैं ये भी खाती हूँ। और ये कुछ कपकेक्स थे, ठीक है, कपकेक्स के पैकेट था, ओके। एंड देन दिस इज़ सो गाइस ये वीटेबल बिस्किट भी गाइस ये मेरे भाई को बहुत पसंद है, ओके। हम सब भी खा लेते, लेकिन ये मेरे भाई को ज़्यादा पसंद है वीटेबल बिस्किट। और दैन गाइस, अगर गाइस आप लोग कौन कौन से बिस्किट्स वगैरह खाते हो मुझे बताना कमेंट्स में। और गाइस दिस इज़ ज़ीरा प्लस। और गाइस नेक्स्ट गाइस मैं ये नीचे का निकालने की कोशिश कर रही थी पर नीचे का निकला नहीं, तो फिर मैंने ये कैंडी बिस्किट निकाला था। और गाइस कैंडी बिस्किट का ये पैक था। और गाइस अब ये पीनट पैक था, ओके गाइस। और गाइस पीनट मेरा फेवरेट बिस्किट है, ओके। सो नेक्स्ट इज सुपर, ओके। सो गाइस बस हमने इतना ही मंगवाया। माशाल्लाह ज़रूर लिख देना आप लोग कमेंट्स में। मैं एक और दफ़ा कह रही हूँ, माशाल्लाह ज़रूर लिख देना, ओके। सो गाइस अभी ये ख़त्म नहीं हुआ, क्योंकि आधी चीज़ें रह गई। ये सेवइयों का पैकेट भी मंगवाया था। और गाइस शुगर रह गई इसमें, क्योंकि शुगर वो दूसरे पैकेट में थी, तो वो भी मैं अभी दिखाऊँगी आप लोगों को। मतलब दूसरे बॉक्स में थी शुगर, तो वो भूल गए थे हम लोग, मतलब मैं दिखाना भूल गई थी। और गाइस ये मैंने बोला था ना कि स्पैगेटी का पैकेट बॉक्स में ही रह गया था, तो ये वही। और शुगर भी बॉक्स में ही है, जो कि मैं भी आप लोगों को दिखा दूँगी, ओके। और गाइस 2 आइटम्स नहीं थे इसमें, जो मैंने बता दिया है आप लोगों को आगे व्लॉग में। और गाइस ये मैं शुगर दिखा रही हूँ। और गाइस राइस और घी नहीं था। सो गाइस बस हमने इतना से ही मंगवाया है माशाल्लाह से, ओके गाइस। एक दफा कमेंट में माशाल्लाह जरूर लिख देना आप लोग। और गाइस इसमें फिर भी 2 चीजें नहीं है, क्योंकि वो आउट ऑफ स्टॉक थी, एक राइस और दूसरा घी। सो गाइस हम लोग ये तो अभी खा रहे हैं, क्योंकि सब चीजें खोल के हम लोग अभी थक गए। सब कुछ खाना पीना भी तो हो जाए, हालांकि अभी मैंने खाया था, ओके, लेकिन फिर भूख लग गई मेरे को। तो ऐसे सब और गाइस ये भी है, पर मैं ये ओपन करके नहीं दिखा सकती आप लोगों को। यम्मी। सो गाइज़ ये पूरी स्ट्रॉ जो है वो फिल हुई हुई थी अंदर से। और गाइज़ ये बहुत ही टेस्टी थी। और गाइज़ आज की वीडियो यहीं तक, मैं आप लोगों से मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। आई होप यू एंजॉय दिस। थैंक्स फॉर वॉचिंग। डोंट फॉरगेट टू लाइक शेयर सब्सक्राइब टू माई चैनल। बाय बाय।